हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लोटस आयुर्वेद इंडिया। फ्रेंड्स, आपको मैं बताने जा रहा हूँ सिर्फ 5 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा। फ्रेंड्स, इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूं कि अगर हमारे YouTube चैनल लोटस आयुर्वेद इंडिया को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से औषधियों की वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिन्हें आप इस्तेमाल कर अपने जीवन में स्वस्थ रह सकते हैं। जी हाँ, मौसम के परिवर्तन के कारण संक्रमण से कई बार वायरल इन्फेक्शन के कारण हमारे गले व फेफड़ों में जमने वाली एक श्लेष्मा होती है जो खांसी या खांसने के साथ बाहर आता है। यह फायदेमंद और नुकसानदायक दोनों है। इसे ही कफ कहा जाता है। अगर आप भी खांसी या जुकाम से परेशान हैं तो सिर्फ 5 मिनट में सर्दी, खांसी और जुकाम से पाएं छुटकारा। बाएं हाथ का अंगूठा सीधा खड़ा कर दाहिने हाथ से बाएं हाथ की अंगुलियों में परस्पर फंसाते हुए दोनों पंजों को ऐसे जोड़ें कि दाहिना अंगूठा बाएं अंगूठे को बाहर से कवर कर ले। इस प्रकार जो मुद्रा बनेगी उसे अंगुष्ठ मुद्रा कहेंगे। अंगूठे में अग्नि तत्व होता है। इस मुद्रा के अभ्यास से शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है। शरीर में जमा कफ तत्व सूखकर नष्ट हो जाता है। सर्दी, जुकाम, खांसी इत्यादि रोगों में यह बड़ा लाभदायी होता है। कभी यदि शीत प्रकोप में आ जाए और शरीर में ठंड से कपकपाहट होने लगे तो इस मुद्रा का प्रयोग लाभदायक होता है। रोज 5 मिनट इस मुद्रा को करने से बहुत कफ होने पर भी राहत मिलती है। कफ शीघ्र ही सूख जाता है। साथ ही जरा सा सेंधा नमक धीरे धीरे चूसने से भी लाभ होता है। सुबह कोमल सूर्य किरणों में बैठ के दाएं नाक से श्वास लेकर 1.25 मिनट रोकें और बाएं से छोड़ दें। ऐसा 3 से 4 बार करें। इससे कफ की शिकायतें दूर होंगी। अदरक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लें और हल्का सा गर्म कर लें। इसमें शहद और गुड़ मिला लें। सुबह खाली पेट दोपहर और शाम को 1 चम्मच खाने से सर्दी और छाती के दर्द से आराम मिलता है। सेंधा नमक। यदि खांसी की समस्या है तो सुबह उठकर पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डाल के गुनगुना कर लें और इस पानी से गरारे करें। ऐसा आप दोपहर में या फिर रात को सोने से पहले भी कर सकते हैं। खांसी चली जाएगी। शहद और काली मिर्च। ज्यादा खांसी आ रही हो तो सोने से पहले 1 चम्मच शहद में थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर डालकर अच्छे से मिलाएं और उसे चाटें। जल्द आराम मिलेगा। तो ये थे फ्रेंड्स सिर्फ 5 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से आपके हेल्थ से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आता हूं जिसे आप यूज कर अपना इलाज खुद कर सकते हैं और इसका भरपूर लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, फ्रेंड्स, आप अपना बहुमूल्य सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं दोस्तों, और साथ साथ बीमारियों से संबंधित सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं। हम उसका जवाब जरूर देंगे। तो स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।